इसको बच्चे को कॉमन कोल्ड था, काफ़ी दिनों से इसको खांसी की प्रॉब्लम थी और रात को सोते सोते हुए दिन में भी ये बहुत ही खांसता था। इसका मैं आपको बहुत ही सरल उपाय बता रहा हूँ। ये लहसुन होती है और घर घर में मिल जाती है। इसको आपको 2 पार्ट में चाकू से काटना है। बहुत ही आसान सभी माताओं के लिए अपने बच्चों को ठीक करना। इसके ऐसे 2 पार्ट करेंगे और ये पेपर टेप है, इसको आप इस तरीके से चिपकाएंगे थोड़ी थोड़ी दूरी पर और बच्चे के लेफ़्ट हैंड में लगा देंगे। लेफ़्ट हैंड दो बेटा, लेफ़्ट, ये वाला। सुजोग थेरेपी में ये हेड को रिप्रेजेंट करता है थंब। इसके नीचे लंग्स होते हैं जो उभरा हुआ हिस्सा होता है। एक लहसुन आधा यहाँ पर रखेंगे और एक यहाँ पर, इस तरीके से चिपकाया और जो कटा हुआ हिस्सा आप देख रहे हैं ये हमें नीचे स्किन पे टच करना है। इस तरीके से हमने इसको लगा दिया तो जो भी कफ है और कोल्ड है लंग्स के अंदर, ये वहाँ से उसको दूर करेगा और बच्चे को काफ़ी आराम मिलता है इससे। बच्चे हैं या बूढ़े तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आपको इनको हमने ये कल ट्रीटमेंट दिया था। कितना आराम है बेटा आपको बताइए? मेरे को बहुत आराम है। मेरे को कल से खांसी नहीं आई, थोड़ी बहुत आई थी। रात को आप खांसते रहते थे? हाँ। तो सुबह आपकी मम्मी ने बताया आपको खांसी काफ़ी कम है। हाँ। आराम है आपको? यस। कैसा लगा आपको ये ट्रीटमेंट? अच्छा लगा। ओके, तो आप भी इसको यूज़ करें और ऑनलाइन आप चाहें तो इस तरीके के ट्रीटमेंट की आप घर पर ही बैठ करके ऑनलाइन ट्रेनिंग भी ले सकते हैं। ओके।